बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नई वीडियो के साथ में रहीम बाचा एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो यूनिक 70 सीसी मोटरसाइकिल की है। इसको मैंने नया लिया था और 27 किलोमीटर चलाने के बाद मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ। तो बहुत ज़बरदस्त मोटरसाइकिल है, यूनिक कंपनी का है, 70 सीसी है। तो अगर आप दोस्तों ने 70 सीसी लेना है तो मैं आप दोस्तों को बताता चलूँ कि यूनिक 70 सीसी बहुत ज़बरदस्त मोटरसाइकिल है और अभी तक इसमें कोई भी चीज़ ख़राब नहीं हुआ है। आप दोस्तों ने इस वीडियो को पूरा देखना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम आपके लिए अच्छी वीडियो बनाएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया।